दोस्तों मैं इस लैपटॉप की रैम बढ़ाने जा रहा हूँ। इसमें आप देख सकते हैं कि अभी 8 GB रैम है। मैं इसको 8 GB और अपग्रेड करने जा रहा हूँ। 8 GB इसमें इंटीग्रेटेड है, लेकिन 8 GB और बढ़ा सकते हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है। इसका मॉडल है आसूस। इस लैपटॉप का मॉडल मैं आपको बता देता हूँ, आसूस F571GT, जो गेमिंग लैपटॉप है वो है। और ये भी देखेंगे कि इसकी परफॉर्मेंस बढ़ती है या नहीं 8 GB रैम से, क्योंकि मैं जब इसमें एडोब प्रीमियर और फोटोशॉप साथ में चलाता हूँ तो बड़ा ही लैग करता है। उस केस में क्या इसमें और फास्ट हो जाएगा ये भी देखने वाली बात होगी। उम्मीद है टेक्निकल टेंशन आप देखना शुरू कर चुके हैं और आपकी टेक से जुड़ी टेंशन दूर हो जाएगी कि रैम बढ़ाने से क्या सिस्टम फास्ट हो जाता है और रैम इसमें कैसे बढ़ाई जा सकती है, कैसे अपग्रेड की जा सकती है। तो अभी आप देख सकते हैं रैम इसमें कितनी है और कौन सा गीगाहर्ट्ज का रैम लगा हुआ है। DDR4 रैम है, तो उसके लिए आपको कंट्रोल अल्ट और डिलीट दबाना है, टास्क मैनेजर में जाना है और यहाँ आप परफॉर्मेंस में क्लिक करेंगे तो आप मेमोरी सेलेक्ट करना है। यहाँ आप देख सकते हैं 8 GB रैम, 7-9 GB यूजर्स में लगी हुई है, 2400 मेगाहर्ट्ज की है। यहाँ देख सकते हैं स्लॉट यूज 1 of 4, तो ये देख सकते हैं यहाँ से पूरी जाती है। तो चलिए इसको अपग्रेड करते हैं, इसको करते हैं शट डाउन और इसको जल्दी से करते हैं बॉक्स। दोस्तों ये खुल चुका है हमारा लैपटॉप। इसमें अब करते हैं हमारे पास रैम इसकी अनबॉक्सिंग। ये रही डॉल की है, 100% टेस्टेड, मेड इन इंडिया, 3 साल की वारंटी इसके साथ। करते हैं जल्दी से अनबॉक्स। तो दोस्तों इसमें आप देख रहे होंगे 8 GB DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज। तो ये सब चीजें आपको लैपटॉप में देखनी होती हैं जब भी आप रैम इंस्टॉल करते हैं किसी भी लैपटॉप में। पहले से इसमें एक SSD लगी हुई है, एक हार्ड डिस्क लगी हुई है और यहाँ आप ये रैम इंस्टॉल करते हैं। हम इसको फिट करने के लिए आसान तरीका है कि आप इसको आगे ले जाएं, ये लग जाएगा और यहाँ इसको प्रेस करेंगे तो ये लग जाएगा। अब आपको देखना है कि ये लगी है कि नहीं, तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो ये कोशिश करो कि ये लग जाना चाहिए। इसकी पेज भले ही ना कसे जाए, जो इसके लॉक है वो लग जाने चाहिए। करते हैं इसको ऑन और देखते हैं क्या इसमें रैम
लगी है कि नहीं। तो यहाँ तो इंस्टॉल रैम दिखा रहा है 16 GB, तो ये लग चुकी है। दोस्तों इस लैपटॉप को मैं बंद करते हुए आपके साथ कुछ बातचीत करना चाहता हूँ। तो मैंने इसमें रैम इंस्टॉल कर दी है। मैं इस पर अलग से वीडियो बनाऊंगा कि क्या रैम से सिस्टम तेज हो जाता है या सिर्फ SSD वगैरह ही लगाने से ही होता है। इसके लिए एक जल्द से वीडियो आएगा, लेकिन ये वीडियो इसमें तो बस यही है कि रैम कैसे इंस्टॉल करते हैं आप इस वाले लैपटॉप में या किसी भी लैपटॉप में इससे मिलते जुलते में, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से आप रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपकी टेक से जुड़ी टेंशन दूर हो गई होगी। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले कोई वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।